हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू टुडेज़ क्लास। इन द लास्ट फ्यू लेक्चर्स वी वर डिस्कसिंग अबाउट केमिकल बॉन्ड, राइट? इन द स्टार्टिंग ऑफ द चैप्टर वी डिस्कस्ड व्हाट केमिकल बॉन्ड इज़, व्हाई एलिमेंट्स फॉर्म केमिकल बॉन्ड्स, एंड व्हाट वाज कॉजल लेविस अप्रोच। एक्चुअली कॉजल लेविस अप्रोच वाज काइंड ऑफ गुड इनफ बट not very much successful. Means Lewis approach could not answer many questions, right? Some of the questions like hydrogen and fluorine both have single covalent bond. When I say single covalent bond, means the bond formed between the two hydrogen atoms or between the two fluorine atoms is formed by the mutual sharing of electrons. Means one electron is donated by each of hydrogen or each of fluorine atoms, right? But why do they have different बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पीज? के देखो, हाइड्रोजन की बॉन्ड एंथैल्पी कितनी है? 435 किलो जूल पर मोल। इट मींस अगर आपको हाइड्रोजन के वन मोल ऑफ बॉन्ड तोड़ने हो, तो आपको जो है 435.8 किलो जूल एनर्जी यू विल रिक्वायर। एंड यू नो द बॉन्ड लेंथ बिटवीन द ऑफ हाइड्रोजन इज 74 पिकोमीटर। सिमिलरली फ्लोरिन, फ्लोरिन ऑल्सो फॉर्म द सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड, बट इट्स बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी इज मच मच लेसर देन दैट ऑफ द हाइड्रोजन। इट वॉज 435, बट इन द केस ऑफ फ्लोरिन इट्स 155 किलो जूल पर मोल। लाइक द बॉन्ड लेंथ फॉर हाइड्रोजन वॉज 74 एंड बॉन्ड लेंथ फॉर फ्लोरिन इज 144। वट डू यू अंडरस्टैंड बाय दिस? इन द लास्ट लेक्चर वी वर टॉकिंग अबाउट द बॉन्ड पैरामीटर्स ऑल्सो, and in the case of bond parameters we said that bond length, this is the distance between the two bonded nuclei, okay, equilibrium distance actually, and this distance depends upon the size of the bonded atom. Here size of hydrogen is very small in comparison to the size of fluorine. As a result, the hydrogen's bond length is 74, and now because fluorine is of the larger size, that's why its bond length is 174, almost twice, you can see almost twice than that of hydrogen. As we said, there are certain factors of bond length also, and we discussed bond dissociation enthalpy. In bond dissociation enthalpy, we said higher the bond length, lower will be the bond dissociation enthalpy. And look here, it's 144, then energy is 155. When it's 74, energy is much much higher, that is 435. Means Lewis was good enough but could not give the idea about why different elements have different bond length, why different elements having the same type of bond have different bond dissociation enthalpies, right? Second, Lewis approach could not give us any idea regarding the shape. Then we discussed about the limitation, Vesper theory. Vesper theory means valence shell electron pair repulsion theory. What it states? It states that the electrons present in valence shell repel each other, due to which they acquire a specific orientation, or they travel in a specific direction to give a geometry. Okay, but what was the limitation? Limitation was that Vesper could tell me the geometry, but does not tell why. Why AB2 is linear, why AB2 is triangular planar, how can I explain that in the case of triangular planar bond angle is going to be 120 degree? Okay, and the biggest one was it was applicable to some simple molecules only. When you will go through the Vesper theory, you will come to know that it was applicable to AB type of solids only. Means if you have ABCD type of, means different connectivities you have. HNO3 के बारे में वेस्पर थ्योरी कुड नॉट गिव यू एनी आइडिया वट काइंड ऑफ शेप इट इज़ गोइंग टू हैव, बट इट कैन गिव यू आइडिया ऑफ अमोनिया, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन है, ठीक है, सेम जैसे से होंगे तो उनको वो आइडिया दे सकती है, बट कॉम्प्लेक्स के बारे में वो आइडिया हमें नहीं देती। तो इन सब क्वेश्चंस का जवाब हमने कहाँ ढूंढा? इन सब क्वेश्चंस का जवाब हमने ढूंढा वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में। कहाँ ढूंढा? वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के अंदर। अब ये वैलेंस बॉन्ड जो थ्योरी है, इसमें इसको समझने के लिए आपको जो है एक बड़ी सिंपल सी बात याद रखनी है। फर्स्ट पॉइंट टू रिमेंबर, लेट मी जूम इन। फर्स्ट पॉइंट इज सेम चार्जेस, सेम चार्जेस repel
each other. And different or opposite charges. Attract each other, right? This is the point you should take care. And this valence bond theory is based on some simple facts. Like before we discuss it in the detail, let's have some example. Okay, we have two magnets. This is magnet 1 having north pole and south pole. This is magnet 2. This is north pole and this is south pole, and this is the distance between the two magnets. Now what is happening? As the distance between two magnet distance between two magnets is डिस्टेंस बिटवीन द टू मैग्नेट इज लार्ज कि बहुत ज़्यादा है देन नो अट्रैक्शन विल बी देयर देयर विल बी नो अट्रैक्शन कि कोई अट्रैक्शन नहीं आता यहाँ पर अगर कोई अट्रैक्शन नहीं आता When this distance between the two magnet is large, then there will be no attraction between the magnet between the magnets. Now what happens is okay, when you decrease the distance, when we decrease the distance between the magnet, then at some point there will be the case when both attract strongly. कि जैसे जैसे आप डिस्टेंस को कम करते रहेंगे करते रहेंगे करते रहेंगे अल्टीमेटली आप एक ऐसी जगह पहुंच जाएंगे कि जब आप मैग्नेट को छोड़ भी देंगे तो भी ये क्या करेंगी अपने आप एक दूसरे को क्या करा लेंगी अट्रैक्ट करा लेंगी. ठीक है, अब इसका दूसरा केस लेते हैं कि हमारे पास एक डिस्टेंस है another magnet I have north and south. अब यहाँ पर south and north कि देखो पहले केस में हमने क्या किया था कि opposite poles were coming towards each other but now in this case what is happening is that same poles are coming towards each other. ऐसे ही इसमें हम कहेंगे कि when distance is large, no repulsion. ठीक है, और एक ऐसे डिस्टेंस आ जाएगी कि मैग्नेट को जब आप एक दूसरे के ऐसे पास लेके आते ना जब आप उसको एक दूसरे के ऐसे पास लेके आएंगे देर विल बी अ स्टेज जब वो एक दूसरे को क्या करना शुरू कर देगी रिपेल करना शुरू कर देती है. ठीक है, तो when distance is small repulsion is maximum. कि repulsion क्या आ जाएगी maximum हो जाएगी. अब आते हैं हमारी valence bond theory पर कि भाई valence bond theory actual में कहती क्या है. देखो कहती वो बड़ी simple सी बात है कि हमने क्या कहा कि atoms combine
विद ईच अदर टू फॉर्म मॉलिक्यूल, कि वो क्या बना लेंगे, मॉलिक्यूल बनाएंगे, ठीक है, एटम कंबाइन करेंगे और क्या बनाएंगे, मॉलिक्यूल बनाएंगे. लेकिन बट व्हाट हैपन्स कि व्हेन एटम्स कम क्लोज टू ईच अदर, कम क्लोज टू ईच अदर टू फॉर्म मॉलिक्यूल, देयर आर सम न्यू फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन एंड फोर्सेस ऑफ रिपल्शन. कि कुछ तो नए फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आएंगे और कुछ क्या आएंगे, नए फोर्स ऑफ रिपल्शन आएंगे. इसका मैं एग्जांपल ले लेता हूँ, ठीक है, कि हम वी से के टू एच एटम्स कम क्लोज, ठीक है, टू फॉर्म एच टू. हमने एक एच एटम को हम लोग लिखते हैं एन ए, एन ए, ठीक है, ऐसे ही दूसरे को हमने लिखा एन बी. एक क्या आ गया एन ए, एक आ गया एन बी. एन ए क्या है, एन ए इज न्यूक्लियस ऑफ वन हाइड्रोजन. एन बी क्या है, एन बी है न्यूक्लियस ऑफ सेकेंड हाइड्रोजन. के फर्स्ट हाइड्रोजन का न्यूक्लियस को मैं कैसे लिख रहा हूँ एन ए से, और सेकेंड हाइड्रोजन के न्यूक्लियस को कैसे लिख रहा हूँ एन बी से. अब हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन भी है, ठीक है, ऐसे ही इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन होगा. यानी कि व्हेन डिस्टेंस, व्हेन डिस्टेंस इज वेरी हाई या वेरी लार्ज, कि जब बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पे है तो न्यूक्लियस ऑफ एटम अट्रैक्ट इट्स ऑन इलेक्ट्रॉन, के खुद के इलेक्ट्रॉन को. मतलब जब डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है तो एन ए क्या कर रहा होगा, एन ए सिर्फ और सिर्फ इस इलेक्ट्रॉन को खींचेगा. जब डिस्टेंस बहुत ज़्यादा होगी तो एन बी सिर्फ और सिर्फ इस इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, ठीक है. तो यहाँ पर न्यूक्लियस ऑफ वन एटम अट्रैक्ट इट्स ऑन इलेक्ट्रॉन. बट व्हेन टू एच एटम क्लोज इनफ, अच्छा यहाँ पर लिख लीजिए, एंड नो अट्रैक्शन बिटवीन, no attraction between each other, ठीक है, मतलब वो एक दूसरे के बीच में कोई अट्रैक्शन नहीं थी. क्योंकि डिस्टेंस क्या है, बहुत ज़्यादा है. अब हम क्या कर रहे हैं कि डिस्टेंस को कम कर रहे हैं, यानी कि when two H atom close enough, तो क्या होगा, ये जो न्यूक्लियस है ये क्या करेगा, इसके इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचना शुरू कर देगा. It will attract towards this. तो ये यहां पर क्या करेगा, ये इसके इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचना शुरू करेगा. ऐसे ही ये जो NB है, न्यूक्लियस जो है, ये इसके इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचना शुरू करेगा, ठीक है. और क्यों खींच रहे हैं ये, बिकॉज ऑफ अपोजिट चार्जेस, कि भाई न्यूक्लियस पे चार्ज पॉजिटिव, इलेक्ट्रॉन पे चार्ज नेगेटिव, ये इसको क्या करेगा, अट्रैक्ट कराएगा. यानी कि व्हेन टू एच एटम क्लोज इनफ, दे कम क्लोज इनफ, देन न्यूक्लियस ऑफ वन एच एटम स्टार्ट्स अट्रैक्टिंग
इलेक्ट्रॉन ऑफ सेकेंड एच एटम, ठीक है, मतलब वो अपने एक एच एटम के इलेक्ट्रॉन अपने को तो करा रहा था, वो पहले भी करा रहा था, लेकिन जब वो एक दूसरे के नज़दीक आएंगे तो वो दूसरे के इलेक्ट्रॉन को भी खींचना शुरू कर देंगे, क्यों, बिकॉज ऑफ अपोजिट चार्जेस, अपोजिट चार्जेस, ठीक है, बिकॉज ऑफ अपोजिट चार्जेस, बट बिकॉज न्यूक्लियस एंड इलेक्ट्रॉन ऑफ ईच हाइड्रोजन आर क्लोज टू ईच अदर, सो देयर विल बी फोर्स ऑफ रिपल्शन ऑल्सो, देयर विल बी फोर्स ऑफ रिपल्शन ऑल्सो, के फोर्स ऑफ रिपल्शन भी आएगा, फोर्स ऑफ रिपल्शन ऑल्सो बिटवीन, कहाँ कहाँ पर, बिटवीन न्यूक्लियस ऑफ वन एच एटम एंड न्यूक्लियस ऑफ सेकेंड एच एटम, के दोनों हाइड्रोजन्स के न्यूक्लियस के बीच में रिपल्शन आएगी एंड इलेक्ट्रॉन ऑफ वन एच एटम एंड इलेक्ट्रॉन ऑफ सेकेंड एच एटम, के एक दूसरे के न्यूक्लियस और एक दूसरे के इलेक्ट्रॉन क्या कराएंगे, रिपेल कराएंगे, इसका मतलब हो गया कि व्हेन एटम्स कम क्लोज टू ईच अदर देयर विल बी फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन एंड न्यू फोर्सेस ऑफ रिपल्शन ऑल्सो, ठीक है, फोर्सेस ऑफ रिपल्शन ऑल्सो। अब यहाँ पर आपको केमिकल बॉन्ड की डेफिनेशन याद करने की ज़रूरत है। केमिकल बॉन्ड की डेफिनेशन कहती है कि दिस इज़ द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, लेकिन जब एटम एक दूसरे के नज़दीक आए तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी हुआ, फोर्स ऑफ रिपल्शन भी हुआ। नाउ व्हाट वी से कि इफ़ दिस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इज ऑफ हायर मैग्नीट्यूड, हायर मैग्नीट्यूड देन फोर्स ऑफ रिपल्शन, देन एटम इज सेड टू बी बॉन्डेड, ठीक है। अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा हुआ किससे, फोर्स ऑफ रिपल्शन से, तभी हम क्या कहेंगे कि उनके बीच में बॉन्ड बना, अदरवाइज उनके बीच में बॉन्ड नहीं बना, ठीक है। अब यहाँ देखो कि भाई जब ये दोनों एक दूसरे के पास आएंगे, जब दोनों एक दूसरे के पास आएंगे तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी आएगा, हमें समझ आया, किस किस के बीच में, अपोजिट चार्जेस के बीच में, फोर्स ऑफ रिपल्शन भी आएगा, किसके बीच में, फोर्स ऑफ रिपल्शन आएगा कि एक का न्यूक्लियस दूसरे के न्यूक्लियस को, और ऐसे ही एक का इलेक्ट्रॉन दूसरे के इलेक्ट्रॉन को क्या कराएगा, रिपेल कराएगा, ठीक है। तो अगर ये जो नए फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो केमिकल बॉन्ड बनेगा, अगर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन स्ट्रॉन्ग नहीं है तो केमिकल बॉन्ड नहीं बनेगा, ठीक है। अब जब वो एक दूसरे के क्लोज आए तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी आए, फोर्स ऑफ रिपल्शन भी आए, जिसकी वजह से वो क्या करेगा, दो एटम्स अपने आप को एक डिस्टेंस मेंटेन कर लेंगे, यानी कि टू
atoms place themselves at a distance where force of repulsion are less and attraction are more. ठीक है, this distance is called bond length. This equilibrium distance is called as बॉन्ड लेंथ. ठीक है ना, बॉन्ड लेंथ में हमने क्या कहा था, इक्विलिब्रियम डिस्टेंस, इक्विलिब्रियम वर्ड का यूज़ किया था. तो इक्विलिब्रियम क्या है कि भाई एक ऐसे डिस्टेंस है जहाँ पर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन और फोर्सेस ऑफ रिपल्शन बराबर है. यानी कि अगर आपने डिस्टेंस उस पर्टिकुलर इस बॉन्ड लेंथ से कम डिस्टेंस करनी शुरू करी तो रिपल्शंस ज़्यादा हो जाएंगे, अगर बॉन्ड लेंथ बढ़ा दी तो अट्रैक्शन ख़त्म हो जाएंगे. ठीक है, मतलब डिस्टेंस कम करी तो रिपल्शन ज़्यादा. क्यों? क्योंकि ये जो अपोजिट सॉरी सेम चार्जेस है ये एक दूसरे के बहुत ज़्यादा नज़दीक आ जाएंगे. लेकिन अगर अगर डिस्टेंस आपने बढ़ा दी तो फोर्सेस ऑफ रिपल्शन बढ़ जाएंगी. ठीक है, तो उस पर्टिकुलर डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, बॉन्ड लेंथ बोलते हैं. अब आगे चलते हैं, इसमें एक लास्ट पॉइंट हमारे पास है वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में कि भाई जब वो बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पे थे तो वो एक दूसरे को नो अट्रैक्शन बिटवीन देम, है ना, नो अट्रैक्शन बिटवीन ईच अदर. कब? व्हेन द डिस्टेंस इज़ वेरी लार्ज, कि बहुत ज़्यादा डिस्टेंस है तो वहाँ पर कोई अट्रैक्शन नहीं थी कि भाई एक एटम और दूसरे एटम के बीच में कोई अट्रैक्शन नहीं है. लेकिन लेकिन व्हेन दीज एटम्स आर बॉन्डेड, व्हेन एटम्स आर बॉन्डेड देन एटम्स लूज एनर्जी, एनर्जी और एनर्जी गेट्स डिक्रीज्ड. ठीक है, दिस एनर्जी इज कॉल्ड बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी और सिंपली बॉन्ड एनर्जी. ठीक है, वो उसको हम क्या कहेंगे, बॉन्ड एनर्जी कहेंगे. देखो इसको मैं एक डायग्राम की हेल्प से भी एक्सप्लेन कर सकता हूँ. देखिए यहाँ पर हम एक ग्राफ ड्रॉ कर रहे हैं कि एक एक्सिस हमने ये ली एंड द सेकंड एक्सिस आई एम हैविंग इज दिस वन. ठीक है, ये जो एक्सिस है मेरे पास इसको हम लोग बोलते हैं इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस. ठीक है, बॉन्ड लेंथ को हम इसी पे आके डिफाइन करते हैं. लेट मी जूम लिटिल बिट कि ये हमारे पास क्या आ गई, इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस. और यहाँ पर जो हमारे पास आती है वो चीज़ आती है एनर्जी. दिस इज़ द एनर्जी. अब क्या हुआ कि जब वो एक एट इन्फिनिटी है, देखो इस एक्सिस पे जाऊँगा मैं, अगर मैं इस एक्सिस पे जाऊँगा तो डिस्टेंस बढ़ेगी, ऐसे ऊपर की तरफ जाऊँगा तो एनर्जी बढ़ेगी. मतलब जब वो इन्फिनिटी पर है, बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पर है, दो एटम्स एक दूसरे से दूर दूर हैं, तो मैंने मान लिया कि उनके पास एक स्पेसिफिक एनर्जी थी और वो क्या थी, वो इतनी थी. ठीक है, अब जब वो एक दूसरे के क्लोज आएंगे, व्हेन दे विल कम क्लोज टू ईच अदर, तो धीरे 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 उनकी एनर्जी क्या होती रहेगी, कम होती रहेगी. एंड दे विल कम टू अ पॉइंट जहाँ पर उनकी एनर्जी क्या हो गई, मिनिमम हो गई. इस पर्टिकुलर डिस्टेंस से अगर आपने क्या किया, डिस्टेंस को और कम कर दिया, तो एनर्जी क्या करेगी, एकदम से बढ़ जाएगी. यानी कि यहाँ इस पर्टिकुलर पॉइंट पर
जहाँ एनर्जी क्या है, मिनिमम है एट पॉइंट ए, दिस इज पॉइंट ए, एट पॉइंट ए ये क्या हो जाएंगे, बॉन्डेड हो जाएंगे, और ये जो एनर्जी होगी, ये जो इसकी एनर्जी होगी इसके कॉरस्पॉन्डिंग वो हमारे पास क्या हो जाएगी, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी हो जाएगी। यानी कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पर, एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट, के टू एटम्स आर सेड टू बी बॉन्डेड विथ ईच अदर। मतलब यहाँ पे देखो डिस्टेंस बहुत ज़्यादा थी, फिर हम यहाँ पर लेके आए तो डिस्टेंस और कम हो गई दोनों के बीच में, लेकिन अल्टीमेटली वो एक दूसरे के साथ क्या बना लेंगे, बॉन्ड बना लेंगे। ठीक है, सो दिस इज़ अबाउट योर वैलेंस बॉन्ड थ्योरी। सो वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में हमारे पास इतना सा ही है, एंड नेक्स्ट टाइम व्हेन वी विल मीट वी विल टॉक अबाउट द ऑर्बिटल ओवरलैप कॉन्सेप्ट। सो टिल देन डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, और मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। इन केस यू हैव एनी प्रॉब्लम यू कैन आस्क, यू कैन लीव द कमेंट्स, एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।